इस वक्त की बड़ी खबर, फिर हिली दिल्ली एनसीआर की धरती। दिल्ली एनसीआर में भूकंप के तेज झटके किए गए महसूस। 4:08 पर आया भूकंप। दिल्ली एनसीआर में रविवार को भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। दिल्ली के साथ ही नोएडा और गाजियाबाद में भी भूकंप से धरती हिली है। वहीं हरियाणा के कई हिस्सों में भी भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। इससे पहले 3 अक्टूबर को राजधानी दिल्ली और एनसीआर में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए थे। हालांकि भूकंप से किसी भी तरह के नुकसान की कोई खबर सामने नहीं आ रही।